नमस्ते दोस्तों, आज हमारी छुट्टी है तो चलिए कुछ आपको नया एडवेंचर करा। ये है हमारा डॉगी, इसका नाम है मैक्स। इसके साथ हमारी काफ़ी याद है। इसके बाएं पैर पर एंट्री हो गई थी, इसके बाद मैंने इसको अडॉप्ट कर लिया था और तब से ये हमारे साथ रहता है। ये जब से छोटा था तब से हमारे साथ और आज इतना बड़ा हो चुका। लेकिन इसकी हर एक क्लिपें हमारे दिलों में और दिल में रहती हैं। जब से ये हमारे साथ है तब से हमारी लाइफ काफ़ी अच्छी है। अगर आपको इसकी कहानी जाननी है तो